तभी यह आदमी अपनी हेलो गाइस, पत्नी का पूरा full काला वीडियो सच देखो पकड़ने दोस्तों। के लिए ऊपर पंखा ये में आदमी कैमरा अपनी सेट कर पत्नी को देता है। पकड़ने तभी के लिए इसकी कैमरा पत्नी उठ लगाता जाती है, है और कैमरा कहती है, लगाता तुम है अभी तक पंखा ड्यूटी में। नहीं गए? तो ये कहता है, तुम्हें लास्ट टाइम देखने आया था, अब जाता हूँ। जैसे ही इसका पति घर से निकलता है, तुरंत अपने बॉयफ्रेंड को देखिए कॉल दोस्तों, करके पूरा बुलाती full है। वीडियो तो इसका देखो, बॉयफ्रेंड क्या होता कहता है, अभी आता हूँ। जैसे ही गेट पर दरवाजा खोलने जाती है, इसका पति ऊपर से छुप कर देख शुरू लेता से और लेके जैसे अंत ही तक दोनों देखो अंदर दोस्तों। जाते हैं, यह अपनी पत्नी के पास कॉल करता है और कहता तो है, भाई, बेबी मैं ये 5 तो दिन के पकड़ने बाद के आऊंगा, फिराक में ऑफिस में है। बहुत काम है। लड़की कहती, कोई अब बात नहीं, पूरा काम full निपटा के वीडियो आना। देखो रुक जा बेटा, दोस्तों। वीडियो को ऊपर मत कर। जो जय भी इस वीडियो को महाकाल। लाइक और सब्सक्राइब करेगा, तेरे उसकी को दुख कसम और भाई। कष्ट दूर होगा। और अपने बॉयफ्रेंड से कहती हैं, चलो बाबू रूम में चलते हैं। रूम में जाकर जैसे